सूरह कौसर का ये वजीफा बड़ी मुश्किल से मिला है। 200 अरब भी मांगो तो इंशाअल्लाह ताला मिलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन किराम, आज आपको सूरह कौसर का एक बहुत ही नायाब और मुजर्रब वजीफा बता रहे हैं। आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ 3 दिन करना है। सिर्फ 3 दिनों के अंदर अंदर आपकी जो भी बड़ी से बड़ी हाजत होगी, जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफे को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। आपका मकसद कोई भी हो, आपकी हाजत जितनी मर्जी बड़ी हो, चाहे आपकी परेशानी कोई भी हो, आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह ताला 3 दिनों के अंदर ही अंदर पूरा हो जाएगा। लेकिन वाज़ेह कर दें कि आपने ये वजीफा सिर्फ जुमरात, जुमा और हफ्ते वाले दिन ही करना है। यानी जुमरात से शुरू करें